ऐसी जबरदस्त फोटोज जिन्हें एक बार जरूर देखना चाहिए। सबसे पहले ये बर्ड न तो नर है न मादा है, बल्कि दोनों आधा आधा है। ग्रीन वाली साइड है मादा, ब्लू वाली साइड है नर, क्योंकि एक रेयर जेनेटिक डिसऑर्डर के चलते इसमें नर और मादा दोनों के ही लक्षण आ गए। नेक्स्ट, ये वास्प ट्रेन की पटरी पर बैठी थी, तभी अचानक से ट्रेन आई और इसकी चटनी बनाकर चली गई। वहीं ये गुफा बुल्गेरिया में बनी है और खास बात यह है कि पहले यहाँ सिर्फ एक खांच ही थी, लेकिन बाद में इंसानों ने हाथों की कलाकारी से इसे इस तरह खोदा कि गुफा ही बना दिया। और